Top 4 question about birds. Question number 1. Which is the fastest flying bird? आंसर इज पेरेग्रीन फाल्कन, जिसकी मैक्सिमम स्पीड है 390 किलोमीटर पर आवर। चलिए क्वेश्चन नंबर 2। विच इज द लार्जेस्ट पक्षी इन द वर्ल्ड? आंसर इज ऑस्ट्रिच, जिसकी इमेज आप स्क्रीन पर देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 3। क्या आप बता सकते हैं विच इज द स्मॉलेस्ट बर्ड इन द वर्ल्ड? आंसर इज बी हमिंग बर्ड, जिसकी इमेज आप स्क्रीन पर देख सकते हो। लास्ट क्वेश्चन। विच इज द फास्टेस्ट स्विमिंग बर्ड? आंसर इज पेंगुइन, इसे तो आप जानते ही हो। सब्सक्राइब टू इम्प्रूव योर नॉलेज।